नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का गवर्नमेंट जॉब सीपी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, यूपी पुलिस एसआई एएसआई टाइपिंग और स्टेनोग्राफी शॉर्ट हैंड जो एग्ज़ाम है उसके बारे में उसके कन्फ्यूजन दूर करने के लिए पुलिस भर्ती प्रोन्नति बोर्ड ने कुछ नोटिस जारी किए हैं। उसको देख लीजिए, समझ लीजिए। आप जिस भी हिसाब से टाइपिंग कर रहे हैं, जिस भी सॉफ्टवेयर पे कर रहे हैं, जिस भी ऑनलाइन वेबसाइट पे कर रहे हैं, नोटिस को एक बार समझ लीजिए। इस वीडियो को स्किप मत करिएगा एक भी मिनट के लिए। एक भी मिनट तो बहुत ज़्यादा हो गया, कुछ सेकंड के लिए भी स्किप मत करिएगा, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट नोटिस है। और भर्ती बोर्ड का शुक्रिया करिएगा कि उसने ये नोटिस जारी की, क्योंकि अन्य कोई संस्थाएं इस तरह का नोटिस टाइपिंग या शॉर्ट हैंड एग्ज़ाम से पहले जारी करके कैंडिडेट का कन्फ्यूजन दूर नहीं करती है। तो इसके लिए भर्ती बोर्ड का बहुत बहुत शुक्रिया अदा भी आप सभी को कमेंट सेक्शन में ज़रूर करना चाहिए। तो नोटिस देख लीजिए, क्या नोटिस है, कैसे आपको टाइपिंग करनी है, कैसे शॉर्ट हैंड देना है, कैसे टेस्ट होगा, आपको सब कुछ इस नोटिस में पुलिस भर्ती प्रोन्नति बोर्ड ने क्लियर कर दिया है। तो ये दोस्तों ऑफिशियल नोटिस है। उत्तर प्रदेश पुलिस में पुलिस उप निरीक्षक गोपनीय एसआई जो कॉन्फिडेंशियल, पुलिस सहायक उप निरीक्षक एएसआई क्लर्क एवं पुलिस सहायक उप निरीक्षक लेखा की सीधी भर्ती की चयन प्रक्रिया के अंतर्गत कंप्यूटर टंकण परीक्षा एवं आशुलिपि परीक्षा की प्रक्रिया 22 दिसंबर की नोटिस है। ऊपर सारी चीज़ें लिखी हैं, कैसे क्या है। यहाँ पे क्वालिफिकेशन लिखी हुई है। पुलिस सहायक उप निरीक्षक और पुलिस उप निरीक्षक गोपनीय के लिए देख लीजिए, जो पुलिस उप निरीक्षक गोपनीय मतलब एसआई जो आपका कॉन्फिडेंशियल है, उसके लिए आपका एक तो ये क्वालिफिकेशन थी, कम से कम 25 शब्द प्रति मिनट की गति होनी चाहिए। 25 शब्द प्रति मिनट की गति हिंदी टंकण तथा कम से कम 30 शब्द प्रति मिनट की गति अंग्रेजी टंकण इनस्क्रिप्ट कीबोर्ड का प्रयोग करते यूनिकोड पर, और 80 शब्द प्रति मिनट की गति से हिंदी आशुलिपि श्रुतिलेख मतलब शॉर्ट हैंड। आप सीधा सीधा आप ये समझ लीजिए, आप क्या समझे हैं। एसआई कॉन्फिडेंशियल के लिए हिंदी और इंग्लिश, हिंदी में आपका 25 वर्ड पर मिनट की टाइपिंग, 30 वर्ड पर मिनट की टाइपिंग, और हिंदी में आपका 80 वर्ड पर मिनट का शॉर्ट हैंड की आपकी स्पीड होनी चाहिए। ये इनका क्वालिफिकेशन है। पुलिस सहायक में एएसआई क्लर्क के लिए क्या है, 25 शब्द प्रति मिनट की गति के हिंदी टंकण, 30 शब्द प्रति मिनट के अंग्रेजी टंकण। सेम है, बस इसमें शॉर्ट हैंड नहीं है। किसमें? एएसआई क्लर्क में। एएसआई क्लर्क में सिर्फ शॉर्ट हैंड नहीं है, बाकी सबसे में। पुलिस सहायक उप निरीक्षक लेखा में क्या है, 15 शब्द प्रति मिनट की हिंदी टंकण। ये पूरा डिफरेंट है। इसमें आपको इंग्लिश की भी जानकारी नहीं चाहिए टाइपिंग की, और हिंदी की शॉर्ट हैंड भी नहीं चाहिए। सिर्फ आपको इंग्लिश नहीं, सिर्फ आपको हिंदी की टाइपिंग स्पीड चाहिए, वो भी कितनी, 15 शब्द प्रति मिनट। बहुत ही सिंपल है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, उपरोक्त भर्ती प्रक्रिया के अंतर्गत हिंदी एवं अंग्रेजी टंकण परीक्षा तथा आशुलिपि परीक्षा के मूल्यांकन की प्रक्रिया के एवं मानक निम्नानुसार निर्धारित किए गए हैं। पुलिस उप निरीक्षक गोपनीय है। पुलिस उप निरीक्षक गोपनीय एसआई स्टेनो के लिए आप देख लीजिए क्या है। सबसे जो आपका इंपॉर्टेंट है, अंग्रेजी टंकण 30 शब्द प्रति मिनट, हिंदी टंकण 25 शब्द प्रति मिनट। निर्धारित समय देख लीजिए, दोनों का आपका जो निर्धारित समय है वो 15 मिनट है, ठीक है। दोनों का निर्धारित समय आपका 15 मिनट है। अंग्रेजी में 500 वर्ड आएंगे आपके लगभग, कुछ कम ज़्यादा हो सकते हैं। हिंदी में 400 वर्ड आएंगे, कम ज़्यादा, कम तो नहीं होंगे, ज़्यादा ही हो सकते हैं। और एक्यूरेसी कितनी चाहिए, सबसे इंपॉर्टेंट 85% की आपकी एक्यूरेसी होनी चाहिए, ठीक है। अब देख लीजिए, इसमें समझने वाली चीज़ें जो मेन है वो क्या है। सबसे मेन आप देख रहे हैं 15 मिनट की आपका समय चाहिए। तो भैया 15 मिनट बहुत ज़्यादा समय होता है टाइपिंग करने के लिए। आप जो भी जहाँ से भी आप टाइपिंग प्रैक्टिस कर रहे हैं, ऑनलाइन कर रहे हैं, तो 15 मिनट का ही समय लगाकर उसको प्रैक्टिस करिए, ठीक है। 15 मिनट का ही समय लगाकर प्रैक्टिस करिए। 30 शब्द प्रति मिनट की आपको अंग्रेजी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। मतलब जो घर पर आप टाइपिंग प्रैक्टिस कर रहे हैं, आपकी लगभग 35 आनी चाहिए, 35 से 38, तब वहाँ आपकी 30 निकलेगी, ठीक है। नोट करके लिख लीजिएगा जो मैं बात कर रहा हूँ। अगर आपके घर में 30 आ रही है तो वहाँ पे 25 आएगी। कम ही आती है घर से, ये बात जान के रखिए। 4-5
स्पीड कम ही आएगी। तो अपने आप को ऐसा मजबूत बनाइए कि यहाँ घर पे आपकी स्पीड 40 35 40 है, तो वहाँ पे आपको पूरा कॉन्फिडेंस है आपकी कितनी 30 की जो स्पीड है इंग्लिश में वो निकल आएगी। 15 मिनट का समय ज़्यादा होता है, उंगलियां दर्द करने लगती हैं, तो 15 मिनट का समय लगाकर ही टाइपिंग प्रैक्टिस करिए। और अगले वीडियो में जो मैं वीडियो बनाऊंगा उसमें आप लोग कमेंट करके बता दीजिएगा, अगर आपको चाहिए होगा तो मैं आपको बेस्ट वेबसाइट्स बता दूंगा जहाँ पे आप टाइपिंग प्रैक्टिस कर सकते हैं, और जो मैटर वहाँ पे पुलिस भर्ती प्रोन्नति बोर्ड में आता है वो मैं आपको बता दूंगा। अच्छा, कई सारे लोग पूछेंगे कि सर आपको इतनी, मैं बता दूं, यूपी पुलिस कंप्यूटर ऑपरेटर का जो 2014 की वैकेंसी थी, जो शायद 2013 की, जो शायद पहली बार निकली थी, मैं उसमें सिलेक्टेड था। 600 बच्चे उसमें सिलेक्टेड हुए तो कुछ, मैं उसमें से एक था। ठीक है। और मैंने टाइपिंग दी है कितने वर्ड पर मिनट, तब आपका जानते हैं, 35 वर्ड पर मिनट का इंग्लिश टाइपिंग था और 30 वर्ड पर मिनट का हिंदी टाइपिंग था। आपको लग रहा होगा यार इतनी ज़्यादा कैसे हो सकती है, नोटिफिकेशन उठा के पढ़ लीजिएगा। 1 लाख लोगों को लगभग बुलाया गया था, 80,000 से 1 लाख लोगों को, जिसमें से 600 कुछ लोग ही पास हो पाए थे। उनमें से मैं एक हूँ, तो मुझे टाइपिंग की पूरी जानकारी है। मैं आज तक जितनी भी टाइपिंग दिया कहीं भी फेल नहीं हुआ टाइपिंग परीक्षा में। ठीक है। तो 15 मिनट की गति के हिसाब से आप अपनी प्रैक्टिस करिए। ठीक है। और अ, हिंदी और अंग्रेजी की जो दोनों टाइपिंग है, आपको बैक स्पेस मारने को मिलेगा, आपको सब कुछ मिलेगा, लेकिन उससे आपकी एक्यूरेसी कम होगी। इसीलिए शुद्धता, जो एक्यूरेसी का परसेंटेज है वो 85% रखा गया है। ठीक है। शुद्धता का जो परसेंट है वो 85% रखा गया है। मतलब आप अच्छे से जो है आप टाइपिंग करिए, कोई दिक्कत नहीं है। बैक स्पेस मारिए, कम मारिएगा, कोशिश करिएगा जितनी कम से कम मारिए, और सही शब्द लिखिए। गलत शब्द बार बार गलत लिख के बैक स्पेस करेंगे तो आपकी एक्यूरेसी कम होती जाएगी। तो इसके लिए मैं आपको वेबसाइट्स बता दूंगा ऐसी, जहाँ पे आप 15 मिनट का टाइम सेट करके प्रैक्टिस कर लीजिएगा। और एक्यूरेसी भी, आप वहाँ पे एक्यूरेसी भी दिखा देता है कि आपकी 85% से जैसे ही नीचे एक्यूरेसी जाने लग जाएगी, आपको और डेडिकेशन से और मेहनत से टाइपिंग करनी रहेगी। और दोनों टाइपिंग की परीक्षा के बीच में 10 मिनट का आपको समय मिलेगा। पहले 15 मिनट इंग्लिश टाइपिंग होगी, 10 मिनट का समय मिलेगा उंगलियां सीधे करने के लिए। ठीक है। कैसे उंगलियां बोल जाती हैं बिल्कुल, और ठंडी में अगर टाइपिंग होगी तब तो और दिक्कत जो है। ठीक है। तो उंगलियां बोल जाती। और उसके 10 मिनट के बाद आप जब उंगलियां सीधी कर लेंगे, गर्म कर लेंगे, मल लीजिएगा। मैंने क्या किया था, मेरी भी जब टाइपिंग थी, मुझे याद है 2014 की बात होगी, ठंड में टाइपिंग थी, एकदम कपकपाते हुए टाइपिंग परीक्षा हो रही थी जो है। और तो फिर जो बीच में टाइम मिलता है ना, उसमें थोड़ा सा उंगलियां रगड़ लीजिएगा आपस में, और एकदम अपनी पीठ वीठ सीधी कर लीजिएगा बिल्कुल। मैं टाइपिंग से पहले ये सब टिप्स और ट्रिक्स बता दूंगा क्या है क्या नहीं है। तो ये हुआ आपका एस आई कॉन्फिडेंशियल। ठीक है। अब आते हैं ASI, ये इसकी जो आशुलिपि परीक्षा है, हिंदी आशुलिपि श्रुतिलेख परीक्षा की आहारकारी गति 80 शब्द प्रति मिनट की है, जिसमें 5 मिनट में कुल 400 शब्द का डिक्टेशन दिया जाएगा, तथा श्रुतिलेख के हिंदी में टंकण हेतु 40 मिनट का समय दिया जाएगा। उक्त परीक्षा में कुल शब्दों की 15% तक त्रुटि अनुमान्य होगी। 15% से अधिक त्रुटि करने वाले अभ्यर्थी असफल माने जाएंगे। ठीक है। अब देख लीजिए, इसमें क्या है, आपको 400 शब्द का जो एक पैसेज आएगा उसका डिक्टेशन दिया जाएगा 5 मिनट में। 5 मिनट में आपको 400 शब्द बोले जाएंगे हिंदी में। उसको आपको शॉर्ट हैंड लिखना है। ठीक है। एक कॉपी दी जाती है, प्लेन कॉपी दी जाती है, उसमें आपको पेंसिल से शॉर्ट हैंड लिखनी होती है। ठीक है। ये जो आप शॉर्ट हैंड लिखेंगे 5 मिनट में, इसको आपको कंप्यूटर पर टाइप करना होगा, कंप्यूटर स्क्रीन पर इसको टाइप करना होगा। कितने? 40 मिनट। ठीक है। तो बहुत इजी है, बहुत इजी है। 5 मिनट की डिक्टेशन, 400 शब्द बोले जाएंगे, मतलब वही हुआ 400 तो 80 वर्ड पर मिनट। ठीक है। 80 वर्ड पर मिनट के हिसाब से 1 मिनट में 80 शब्द बोले जाएंगे, उनको आपको शॉर्ट हैंड लिखना होगा। और उस जो 5 मिनट में आप शॉर्ट हैंड ये लिखेंगे, उसको आपको 40 मिनट पूरे मिलेंगे कंप्यूटर पर टाइप करने को। और यही जो आप कंप्यूटर पर टाइप करेंगे यही आपका चेक होगा। शॉर्ट हैंड में आप ये जो टाइप करेंगे उसमें 15% गलतियाँ आपकी मान्य है। मतलब 100 वर्ड में अगर 15 वर्ड गलत हैं तो मान्य है उस 100 वर्ड में। उससे कम, उससे अगर 15% जो है, मतलब पूरे जो वर्ड अगर टाइप करेंगे उसमें 15% गलतियाँ हैं। मतलब कुल मिला के यही होता है कि 100 वर्ड में कुछ गलतियाँ
पंद्रह वर्ड अगर गलत होंगे तो वो आपका मान्य, उससे ज़्यादा गलत होंगे तो आप फेल हो जाएंगे। ठीक है, तो ये तो हो गई शॉर्ट हैंड परीक्षा। अभी आपको और कन्फ्यूजन होगा तो पूछ लीजिएगा। ठीक है, अब हाँ ये देख लीजिए, अभ्यर्थियों को स्वयं का शॉर्ट हैंड नोटबुक लाने की अनुमति नहीं होगी। वहाँ पे आपको शॉर्ट हैंड नोटबुक जो मैंने आपको बताया वो मिलेगा। पुलिस, अब बात करते हैं पुलिस सहायक उप निरीक्षक लिपिक के लिए। ठीक है, ये हो गया आपका एएसआई क्लर्क के लिए। तो इसमें भी आपका सेम जैसा मैंने ऊपर बताया, 30 शब्द प्रति मिनट इंग्लिश, 25 शब्द प्रति मिनट हिंदी, दोनों का 15-15 मिनट समय मिलेगा, 500 वर्ड और उसमें आएगा 400 वर्ड, और इस 85 पर मिनट जो आपको एक्यूरेसी है सेम सेम जो ऊपर बताया वही आपका सेम है। ठीक है, इसीलिए मैंने कहा था वीडियो स्किप मत करिए, मैं दोबारा रिपीट नहीं कर पाऊंगा इसको। सेम वही चीज़ है, 10 मिनट का समय मिलेगा। और यहाँ पे आपकी बात कर लें इसकी पुलिस सहायक उप निरीक्षक लेखा की, सॉरी पुलिस सहायक उप निरीक्षक लेखा की, तो ये आपका इसमें केवल 15 मिनट का आपका समय मिलेगा। वो सॉरी 15 मिनट का समय है, 15 शब्द प्रति मिनट की गति से आपको टंकण परीक्षा देनी है। 250 वर्ड इसमें आएंगे। ठीक है, 250 वर्ड आएंगे तभी तो आपका 15 मिनट का सभी होगा। और 85 वर्ड, 85% की आपकी एक्यूरेसी। ठीक है, अब नीचे देख लीजिए त्रुटि और टंकण गति कैसे आपकी मानी जाएगी। ठीक है, टंकण गति अभ्यर्थियों द्वारा टंकित कुल शब्द ऑब्लिक अभ्यर्थियों द्वारा प्रयोग समय। अब हम आपको कहोगे आपने 400 वर्ड पूरे टाइप कर लिए आपने 15 मिनट में, तो आपकी पूरी पूरी स्पीड आ जानी चाहिए। ठीक है, मान लिया जो है आपकी पूरी, आप कहेंगे कि सर इसमें तो मेरा 30 और 35 और 40 शब्द जिसमें 500 वर्ड हैं, है ना, तो आप कहेंगे कि 30-35 मैंने स्पीड आ रही, लेकिन नहीं, इससे आपका टाइपिंग स्पीड नहीं देखी जाएगी, आपकी शुद्धता से देखी जाएगी, एक्यूरेसी से। शब्दों की संख्या, जितने शब्द आपने टाइप किए इंटू 100 ऑब्लिक जितने शब्द उस पैराग्राफ में रहे होंगे। ठीक है, ये इसीलिए ना कि किसी किसी में हो सकता है कि 520 शब्द हों, तो इसलिए जितने शुद्ध शब्द आपने टाइप किए इंटू 100 ऑब्लिक जितने वर्ड उस पैसेज में थे, तो आपको सीधा सीधा। और त्रुटि आपकी कौन मानी जाएगी, शब्द अथवा अत्र की कोई शब्द आपने छोड़ दिया, गलत टाइप किया ना होने के बावजूद, कोई आपने एडिशनल शब्द जोड़ लिया, और हस्तलिखित जोड़ सुधार सम्मिलन। ठीक है, मतलब वही सब जो आपकी मेन त्रुटियां होती हैं वही सब माना जाएगा। ठीक है, तो अच्छा यहाँ पे देख लीजिए एक महत्वपूर्ण ये भी है कि आपको कीबोर्ड अपना नहीं ले जाना, आपको कीबोर्ड लाने की अनुमति नहीं होगी। ठीक है, कोई छूट इससे आपको अनुमति नहीं, कीबोर्ड आपको अपना नहीं लाना है, वहीं से आपको कीबोर्ड वीबोर्ड सब मिलेगा। ठीक है, तो ये हो गया कुल मिलाकर। आपको मैं अब अगले वीडियो में, क्योंकि वीडियो लंबा हो रहा है, ये आप समझिए कैसे आपको टाइप करना है, कैसे क्या करना है। 85% एक्यूरेसी है, मतलब आप बैक स्पेस वगैरह का प्रयोग कर सकते हो, वर्ड आप वहाँ पे हाईलाइट होगा। अब जो डिटेल आगे मैं बताऊंगा, आपको वेबसाइट्स बता दूंगा कि इन वेबसाइट्स पर जाके आप टाइपिंग प्रैक्टिस अपनी कर सकते हैं, ताकि आप अच्छे से टाइपिंग की प्रैक्टिस कर सकें 85% एक्यूरेसी के साथ। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे से सब्सक्राइब बटन प्रेस करके इस चैनल से जुड़ जाइए, इस फैमिली से जुड़ जाइए। अगले वीडियो के लिए तैयार रहिए, मैं अगले वीडियो में आपको बता दूंगा कि कैसे आपको टाइपिंग प्रैक्टिस करनी है, कैसे शॉर्ट हैंड की प्रैक्टिस करनी है।